أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد آج کی جو دوسری نشست ہے اس دوسری نشست میں میں ایک تاریخی بات بتانا چاہتا ہوں دو دن پر مشتمل ہمارا جو محاضرہ ہے صبح شام کے اذکار کی شرح اسی مناسبت سے بس ہم تاریخی طور پر اس بات سے واقف ہوں کہ 1400 سال کی تاریخ میں ہمارے علماء کی جو مختلف طرح کی تصنیفی خدمات ہیں جو کتابیں انہوں نے لکھی ہیں ان میں ذکر و اذکار سے متعلق جو کتابیں لکھی گئی ہیں اس کا ایک ہم جائزہ لیتے ہیں اس سے کچھ متعارف ہوتے ہیں اہل علم کی جو خدمات ہیں جو تصنیف سے متعلق ہیں وہ میں اور آپ یہاں بیٹھ کر کے تصور نہیں کر سکتے کہ کتنی بڑی مقدار میں کتابیں ہیں آپ حیران ہو جائیں گے اگر میں بولوں گا کہ کروڑ سے زیادہ ہیں کروڑوں پر ہیں تو مبالغہ نہیں ہوگا حقیقت بتا رہا ہوں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں اتنی بڑی مقدار میں ہم اتنی دور تک سوچ نہیں سکتے اتنی بڑی مقدار میں کتابیں ہیں حیران ہو جائیں گے ہم اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید کی اس برکت سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی 23 سالہ زندگی کی اتنی برکت کہ اس روشنی میں کتنی کتابیں لکھی گئی ہیں تو ذکر و اذکار سے متعلق جو کتابیں ہیں بہت بڑی مقدار میں ہیں سب کتابوں کا تو مجھے بھی علم نہیں ہے میں نے بھی دیکھا نہیں ہے لیکن جو کتابیں میں نے پڑھی ہیں جو کتابیں میں نے دیکھی ہیں یا جو کتابیں میرے پاس ہیں اس موضوع سے متعلق اس کا ایک حصہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا کچھ کتابیں میرے پاس کتابی شکل میں ہیں کچھ المکتبۃ الشاملہ میں ہیں تو جو میں نے پڑھے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ کو ایک اندازہ ہو قدیم علماء میں جو کتابیں لکھی گئی ہیں قدیم علماء نے اور جدید علماء نے ان ساری کتابوں کو جو ذکر و اذکار سے متعلق ہیں ہم دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں ایک وہ جسے ہم کہتے ہیں اصول ایک وہ کتابیں جسے ہم کہتے ہیں فروع اصول کا مطلب کیا ہے کچھ مشکل نہیں ہے آسانی سے سمجھ سکتے ہیں انشاءاللہ اصول کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کتاب لکھنے والے جو حدیث لاتے ہیں اپنی سند سے لاتے ہیں جیسے امام بخاری امام مسلم امام ترمذی امام احمد بن حنبل وغیرہ وغیرہ یعنی وہ کتابیں جسے ہم اصول کہتے ہیں جو اہل علم کے اپنی سند سے اس حدیث کو لے کر آتے ہیں اپنی سند سے فروع کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ اس دور کے علماء ہیں جب سند سے کتابیں لکھی نہیں جاتی تھیں انہوں نے جو اصول پر مبنی جو کتابیں ہوتی انہی کتابوں کو رکھ کر کے ایک موضوع کے تحت احادیث اکٹھا کرتے سندوں کو نکال کر بس عن ابی ہریرہ عن انس بن مالک یہاں سے شروع کرتے سند نہیں کیونکہ اس اسانید اصولی کتابوں میں ہیں جو اصول پر مبنی کتابیں ہیں ان کے پاس اپنی سند ہوتی ہے رسول اللہ تک لیکن ذکر نہیں کرتے اتنی لمبی سندیں کون بیان کرے گا اور حاجت بھی نہیں ہے لیکن تبرکن رکھتے ہیں اپنے پاس تو یہ دو طرز کی کتابیں ہیں تو صرف کتاب الدعاء صرف دعا سے متعلق صرف صبح شام کی دعاؤں سے متعلق عام طور پر جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں صرف اس موضوع کے تحت سب سے پہلی کتاب جو آئی ہے اس 1400 سالہ تاریخ میں وہ ایک قدیم عالم دین ہے
जिनका नाम है मोहम्मद इब्न फुज़ैल इब्न गज़वान, अबू अब्दुर्रहमान उनकी कुनियत थी। 195 हिजरी उनका सन वफ़ात है। इमाम बुखारी तो 194 हिजरी में पैदा हुए ना, इनका सन वफ़ात 195 हिजरी है। कुतुब सित्ता के रिजाल में से हैं, थिका हैं। लेकिन इनकी ज़िंदगी से मुतालिक तशय्यु वाली बात भी कही जाती है, लेकिन सिकात अजबात में से हैं, कुतुब सित्ता के रिजाल में से। इनके वालिद भी सिका आलिमुद्दीन फुज़ैल, फुज़ैल इब्न गज़वान। इनकी जो किताब है अद्दुआ, 160 दुआएं हैं उसमें। और अभी तो वो रिसाला मुहक्क़क छपा है मकतबतुर रुश्द रियाज से, 1999 में छपा है रिसाला। अल मकतबतुर शामिला में मौजूद है, मैंने पढ़ा उसको अल्हम्दुलिल्लाह। ये थे तो शिया, इनकी ज़िंदगी से मुतालिक शियाइत की बात भी की जाती है, लेकिन इस ज़माने के उस ज़माने के शिया में बहुत फ़र्क है। इनकी जो किताब दुआ है उसमें अबू हुरैरा की मरवियात हैं, अबू बकर सिद्दीक़ की मरवियात हैं, उमर बिन ख़त्ताब की मरवियात हैं, उस्मान बिन अफ़ान की हैं, अली बिन अबी तालिब की भी हैं, हुसैन की भी हैं, अबू बकर सिद्दीक़ की भी मरवियात हैं रज़ी अल्लाहु अन्हु अजमाईन। तो ये किताब दुआ सबसे कदीम किताब है और मतबू है। फिर इमाम अबू दाऊद अस-सिजिस्तानी रहमहुल्लाह कुतुब सित्ता के मुअल्लिफीन में शुमार होता है उनका। सुलेमान इब्न अशअथ अबू दाऊद की कुनिया से मशहूर हैं, 275 हिजरी से वफ़ात है उनका। लेकिन उनकी जो किताब है किताबुद्दुआ वो मतबू है नहीं है, इसका तो मुझे इल्म नहीं है, मैंने देखा नहीं उस किताब को। लेकिन हाफिज़ इब्न हजर अल-असक़लानी रहमहुल्लाह इनके सवान हयात में तहदीबुत्तहदीब में लिखा है कि इनकी किताब थी मुस्तकिल किताबुद्दुआ, यानी कदीम उलमा में से। एक तीसरे आलिम दीन हैं जो इल्मी दुनिया में इब्न अबी दुनिया से मारूफ हैं, इस नाम से इब्न अबी दुनिया, लेकिन इनका नाम था अब्दुल्ला इब्न मोहम्मद, अबू बकर कुनियत थी। 281 हिजरी से वफ़ात हैं, बगदाद के उलमा में से हैं। अपने दौर के उलमा में से इनकी जो खसूसियत है वो ये कि जो बादशाह हुआ करते थे उनके बच्चों के मुरब्बी होते थे। ये बादशाहों के बच्चों की तरबियत करना, उन्हें अखलाक सिखाना, उन्हें तहजीब देना, कैसे रहना चाहिए, कैसे गुफ्तगू करना चाहिए, वो उसके लिए मामूर थी। कई किताबें लिखी इन्होंने ज़ोहद तक़वा से मुतालिक, पूरा मौसूआ है इनका मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें भी इनकी एक किताब है किताबुद्दुआ, मुस्तकिल एक रिसाला। फिर इसके बाद एक और आलिम दीन है जो इल्मी दुनिया में इब्न अबी आसिम शैबानी के नाम से मारूफ हैं, 287 हिजरी से वफ़ात है उनका। अहमद इब्न अम्र नाम है उनका, अहमद इब्न अम्र, लेकिन इब्न अबी आसिम के नाम से मारूफ हैं इसी कुनियत से। बहुत अजीम आलिम दीन, अहलुस सुन्ना वल जमा के अकीदे से मुतअल्लिक किताबुस सुन्ना किताब लिखी इन्होंने, शेख अल्बानी ने तखरीज की उसकी ज़िलालुल जन्ना के नाम से। तो उनकी भी एक किताब है किताबुद्दुआ, मतबू है। फिर इसी तरह से एक और अजीम आलिम दीन इमाम नसाई रहमहुल्लाह, अहमद इब्न शुआइब नाम है उनका, अबू अब्दुर्रहमान कुनियत है, 303 हिजरी से वफ़ात है उनका। मारूफ आलिम दीन, मशहूर बोलने की ज़रूरत नहीं, उनकी किताब है किताब अमलिल यौम वल्लैला, सुबह शाम में क्या पढ़ना चाहिए उसे मुतालिक, और बहुत उम्दा किताब और तरतीब बड़ी बड़ी बेहतरीन। इनके एक शागिर्द हैं, उन्होंने मुस्तकिल उसी उन्वान पर किताब लिखी जो इल्मी दुनिया में इब्नु सुन्नी के नाम से मारूफ हैं, इब्नु सुन्नी, अबू बकर इब्नु सुन्नी, लेकिन नाम था उनका अहमद इब्नु मोहम्मद, 364 हिजरी से वफ़ात है उनका। उन्होंने भी एक किताब लिखी अमलुल यौम वल लैला, लेकिन वो किताब भी बहुत शोहरत पाई। वो दोनों किताबें हैं मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह। और इमाम नसाई रहमहुल्लाह के एक और शागिर्द हैं इमाम तबरानी, अबुल कासिम कुनियत थी उनकी, सुलेमान इब्न अहमद इब्न अय्यूब नाम है उनका, बहुत बहुत जय्यद आलिम दीन। उनकी भी किताब है किताबुद्दावात, मौजूद है अल-मकतबतुश शामिला में किताबुद्दुआ। एक और आलिम दीन है हमद इब्न मोहम्मद इब्न सुलेमान, अबू सुलेमान अल-खत्ताबी रहमहुल्लाह, 388 हिजरी से वफ़ात है। शानुद्दुआ उनकी किताब है,
उनकी पांच रसायल एक साथ छपे हैं खम्सु रसायल के नाम से, वो भी मेरे पास मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। शानुद दुआ मुख्तसर सा रिसाला है। इमाम तबरानी रहमतुल्लाह की जो किताब है उस किताब का एक बड़ा हिस्सा किताब दुआ के आदाब से मुताल्लिक है। इस कदर आदाब दिक्कत के साथ उन्होंने पेश किए हैं किसी और किताब में मुझे देखने को नहीं मिले हैं जो इमाम तबरानी ने पेश किया रहमतुल्लाह। इन सब उलमा ने किताब दुआ मुस्तकिल किताब लिखी। एक और आलिम दीन है अबू बकर अहमद इब्न हुसैन अल बैहकी, इब्न बैहकी रहमतुल्लाह, कितनी अजीम किताबों के मुसन्निफ। उनकी भी एक किताब है किताब दावात अल मकतबत शामिला में मौजूद है, मतबू किताब वो। एक और आलिम दीन है अबू अब्दुल्ला अहमद इब्न हुसैन इब्न इस्माइल, अबू अब्दुल्ला हुसैन इब्न इस्माइल अल महामिली बगदाद के मारूफ जयीद उलमा में से, उनकी भी एक किताब है किताब दुआ मतबू है, मुख्तसर बहुत ही मुख्तसर तरीन रिसाला है वो। कुछ आदाब और कुछ दुआएं उन्होंने उसमें रखी हैं, मतबू है। ये सब वो उलमा हैं जिन्होंने मुस्तकिल अद्दुआ पर किताब लिखी और उसूली किताबें ही जो अपनी सनद से बयान की जाती हैं। अलबत्ता जैसे इमाम बुखारी हैं, इमाम तिरमिज़ी हैं, इमाम इब्न माजा हैं रहमहुमुल्लाहु अजमाइन, इन सब उलमा ने तो मुस्तकिल किताब दुआ अलग से तो कोई किताब इन्होंने नहीं लिखी है, लेकिन इमाम बुखारी की जो अलजामिउ सही है उसमें जिस तरह से किताबुल इल्म, किताबुल ईमान, किताबुल अदब, किताबुल सलाह ऐसी जो किताबें हैं उसी में एक किताब है किताबुल दावात। उसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की अपनी तरतीब है अबवाब की, अपना अंदाज है अबवाब का, अनोखे अबवाब हैं, अपनी शर्त पर जो अहादीस हैं उसको उसमें लाए हैं। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ने भी अपनी अस-सुनन में अबवाबुद दावात मुस्तकिल किताब तरतीब दी है। हाफिज़ मोहम्मद इब्न माजा रहमतुल्लाह उन्होंने तो अपनी अस-सुनन में मुस्तकिल एक किताब किताबुद दुआ मुस्तकिल किताब उसमें उन्होंने जो है मतलब तरतीब दी। तो ये उसूली किताबें हैं। अब रहा मसला जो फुरूई मसाइल, फुरूई किताबें हैं बात के उलमा में से, वो तो बहुत बड़ी मिकदार में है, कितना बयान कहें। लेकिन सबसे ज़्यादा जो शोहरत पाई उसको अबू ज़करिया यहया इब्न शरफ अन्नववी की रहमतुल्लाह, जिनकी किताब है ना रियाज़ुल सालिहीन, रियाज़ुल सालिहीन दुनिया भर में मकबूल तरीन किताब है। उन्हीं की किताब है अल अज़कार, बहुत मुफीद किताब है, बहुत उम्दा किताब है, बहुत जामे किताब है और बहुत नवादिर हैं उसमें, बहुत उम्दा निकात हैं उसमें, अच्छा मुकदमा बांधा है उसमें मुख्तसर ही सही। इस किताब को अल्लाह ताला ने दुनिया भर में बहुत शोहरत दी, खुसूसन इब्न हजर ने जो उस पर इल्मी काम किया नताइजुल अफकार के नाम से। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह की भी मुस्तकिल किताब है अल कलिमुत तय्यिब, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की तहकीक से छपा, छोटा सा रिसाला है। हाफिज़ इब्न क़य्यिम ने भी अलबाबुल सय्यिब के नाम से दुआओं पर मुश्तमिल एक किताब लिखी है, लेकिन उसमें मुफीद बातें भी बहुत हैं, दुआओं पर तालिकात बहुत हैं, हल्के फुल्के निकात भी बहुत हैं, वो उमदगी कहीं और नहीं मिलती है। क़ाज़ी शौकानी रहमतुल्लाह ने तोहफ़तुल ज़ाकिरीन एक किताब लिखी, शेख अब्दुल अज़ीज़ इब्न बाज़ रहमतुल्लाह के तोहफ़तुल अख़यार, बहुत बहुत इखलास टपकता है मतलब शेख इब्न बाज़ की ज़िंदगी में रहमतुल्लाह, उनकी किताब देखिए आप तोहफ़तुल अख़यार। इस दौर में इल्मी दुनिया में जिस किताब ने बहुत मकाम पाया है वो तसहीहुद दुआ शेख बकर बिन अब्दुल्ला अबू ज़ैद की रहमतुल्लाह, उसमें भी इतनी नवादिर हैं अगर कोई साथी उसके लिए तैयार हो जाए और उन नवादिर को जमा कर ले तो बहुत मुफीद चीज़ें हो जाएंगी। इस दौर की अलल इतलाक सबसे ज़्यादा मशहूर मकबूल और मुफीद किताब जो पूरी आलमी सतह पर आमतुल नास के लिए वाकई हुई है वो हिस्नुल मुस्लिम, अल्लाह ने बहुत शोहरत दी इस किताब को, बहुत मकाम दिया, बहुत जगह पाई ये किताब बिइज़्निल्लाह ताला। और मदीने के एक आलिम दीन हैं शेख अब्दुल रज़्ज़ाक अल-बदर हफ़िज़हुल्लाह, उनकी फ़िक्हुल अदअियत वल अज़कार
वो हमारे अपने हिंदुस्तान में ज़्यादा जो है मतलब मशहूर नहीं हो सकी किताब, वो ज़्यादा आम नहीं हो सकी, हालांकि मुफ्त तकसीम होती है किताब, वो हर मकतबे में होनी चाहिए, कम से कम अहले इल्म तलबा के पास तो होनी चाहिए, बड़ी मुफीद शराह से शराह भी की उन्होंने, तो ये किताबें बहुत मुफीद है इस दौर के अतबार से। मैं अपनी इस नशिस्त को यहीं पर ख़त्म करता हूँ। बस तारीख़ी तौर पर इस मौजू के तहत कदीम और जदीद उलमा की जो किताबें थीं उसके तारुफ पर मैंने बस आपके सामने बातें रखी, ताकि ये भी आपके इल्म में हो। इंशाअल्लाह इसके बाद वाली नशिस्तों में हम अपने मौजू से मुतालिक गुफ्तगू करेंगे बिज़्निल्लाह ताला। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।